अगर आप एक जर्मन शेफर्ड डॉग खरीदने का मन बना चुके हैं तो इन 3 बातों का ध्यान जरूर रखें, वरना बाद में पछताना पड़ सकता है। नंबर 8, खड़े हुए कान। एक और ओरिजिनल जर्मन शेफर्ड के कान हमेशा सीधे और खड़े होते हैं। अगर कुत्ते के कान आपस में जुड़े हुए या झुके हुए हों तो वह शुद्ध नस्ल का नहीं हो सकता। नंबर 2, ढलान वाली कमर। ओरिजिनल जर्मन शेफर्ड की कमर पीछे की ओर थोड़ी ढलान वाली होती है, मतलब ये कि पेट आगे से ऊंचा और पिछली टांगों की तरफ थोड़ा नीचा होता है। ये उसकी असली हड्डी की बनावट की पहचान है। नंबर 3, रंग और कोट पैटर्न। जर्मन शेफर्ड आमतौर पर 2 रंगों में पाए जाते हैं, ब्लैक एंड टैन और ब्लैक एंड रेड। इनका कोट मोटा, सीधा और डबल लेयर का होता है, यानी अंदर की तरफ मुलायम बाल होते हैं और बाहर की तरफ सख्त बाल। अगर किसी जर्मन शेफर्ड डॉग में ये 3 निशानियां हैं तो समझ लो कि वह असली और प्योर जर्मन शेफर्ड है।